खला जो बिल्कुल काला और खाली नजर आता है, असल में यहाँ इतना कुछ हो रहा होता है जो ना हम सुन सकते हैं और ना समझ सकते हैं। नासा के प्रोफेशनल्स ने स्पेस में कुछ ऐसी अजीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिन्हें सुनकर हर इंसान का दिमाग हैरान रह जाता है। लर्न विद ZI के चैनल में एक बार फिर से खुशामदीद। आज से तकरीबन 44 साल पहले यानी सितंबर 1970 में नासा ने एक स्पेस प्रोब इंटरस्टेलर स्पेस के लिए भेजा था। ये स्पेस प्रोब वोयेजर -1 के नाम से जाना जाता है, जो पिछले 44 सालों से नासा के बेस स्टेशन से मुसलसल राब्ते में है। वोयेजर को एक ऐसे मिशन पर भेजा गया था जहां से उसके वापस आने की कोई उम्मीद नहीं थी। ये स्पेस प्रोब डीप स्पेस में 6100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से सफर कर रहा है और इस वक्त ये हमसे बहुत दूर खला की तारीकियों में तीर रहा है। ये हमारे सोलर सिस्टम और इस कायनात के बारे में मालूमात भेज रहा है और इस खलाई इलाके को हम इंटरस्टेलर स्पेस भी कहते हैं। 2012 में इंटरस्टेलर स्पेस में दाखिल होते ही एक दिन नासा के साइंसदानों को वोयेजर -1 की तरफ से ऐसा सिग्नल मिला जो सबके रोंगटे खड़े कर देने वाला था। जब इस सिग्नल को डीकोड किया गया तो उसमें एक अजीबोगरीब आवाज थी जो वोयेजर -1 ने रिकॉर्ड की थी, हमारी दुनिया से करोड़ों किलोमीटर दूर खला की गहराइयों में। वो क्या चीज थी जिसकी आवाज ने इदारों के कान खड़े कर दिए थे? ये आवाज जमीन से तकरीबन 1400 करोड़ किलोमीटर दूर रिकॉर्ड की गई थी और ये ऐसी आवाज थी जो खत्म होने या कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। इंसान कई दिनों तक इंतजार करते रहे लेकिन ये आवाज न खत्म हुई न कम हुई। देखते ही देखते 1 साल गुजर गया, फिर दूसरा साल और फिर पूरा तीसरा साल गुजर गया। तब जाकर इस अजीबो गरीब आवाज की शिद्दत में कुछ कमी देखी गई। ये आवाज वोयेजर -1 की 44 सालों की तारीख में रिकॉर्ड होने वाली सबसे लंबी आवाज थी जिसने इदारों की नींदें उड़ा दी थीं। लेकिन इस आवाज के अलावा साइंस को एक और चीज भी मुसलसल परेशान कर रही थी। जी हाँ, जिस पॉइंट पर वोयेजर -1 ने पहली बार ये आवाज रिकॉर्ड की थी, पूरे 3 सालों के बाद वो इस पॉइंट से 160 करोड़ किलोमीटर दूर जा चुका था, लेकिन फिर भी ये आवाज वैसी की वैसी ही थी। 160 करोड़ किलोमीटर का मतलब ये है कि ये फासला जमीन से चांद तक के पूरे 4000 चक्कर लगाए जाएं। शोर में इतनी दूर तक फैलने वाली आवाज आखिर कहां से आ रही थी? यही बात बड़े बड़े रिसर्चर्स और साइंसदानों को भी हैरान कर गई थी। एक बार तो ये पक्का समझा गया था कि हमारे सोलर सिस्टम के बाहर कोई न कोई ऐसी ताकत जरूर छुपी है जो इस आवाज की वजह बन रही है। लेकिन स्पेस में तो कोई आवाज ही नहीं होती, तो आखिर ये रिकॉर्ड कैसे की गई? हकीकत ये है कि जब हम स्पेस में जाते हैं तो कानों पर बिल्कुल भी कोई आवाज नहीं पहुंचती, सिवाय उसके कि अगर स्पेस वॉक के दौरान बिल्कुल करीब में कोई धमाका हो जाए। लेकिन फिर भी वो धमाका तो दुखेगा, लेकिन उसकी आवाज कानों तक नहीं पहुंच पाएगी। आवाज के लिए जो हुआ और माहौल चाहिए होते हैं, वो दोनों चीजें खला में मौजूद नहीं हैं। इसीलिए खला में किसी किस्म की आवाज नहीं पहुंच सकती। खला में आवाज की लहरें सफर नहीं कर सकती, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लहरें आसानी से खला में सफर कर सकती हैं। हमारे कान शायद उन्हें सुन न सकें, लेकिन वोयेजर -1 ने उन लहरों को रिकॉर्ड किया और जमीन पर भेजा ताकि हम उन्हें समझ सकें। शायद यही वो अनोखी आवाज थी जो वोयेजर -1 ने इंटरस्टेलर स्पेस से भेजी थी। कुछ साइंसदानों का कहना है कि ये आवाज स्पेस में मौजूद प्लाज्मा व्यूज के सफर करने से आई होगी, जबकि कुछ सर्वे का कहना है कि डीप स्पेस में जरूर ऐसी ताकतें मौजूद हैं जिनकी एनर्जी की वजह से ये आवाज पैदा होती है। वो कौन सी ताकतें हैं, उनकी एनर्जी आवाज क्यों पैदा करती है, ये सोचने, समझने और जानने की सलाहियत हमारे पास अभी तक नहीं है। वोयेजर -1 अपने एंटीना से ये व्यू कैप्चर करता है, फिर इसे रेडियो सिग्नल में तब्दील करके जमीन की तरफ भेज देता है। यकीनन ये मैसेज रोशनी की रफ्तार से सफर करता है, फिर भी इसे जमीन पर मौजूद नासा के एंटीनास तक पहुंचने में पूरे 21 घंटे लग जाते हैं। ये पहली बार नहीं था जब वोयेजर -1 ने हमें कोई अनोखी आवाज भेजी हो। इससे पहले भी नासा खला से कई अनोखी आवाजें रिकॉर्ड कर चुका है। 2007 में भी ऐसा एक वाकया हुआ था जिसने अदारों को हैरान कर दिया था। तफसील ये है कि खला में कुछ ऐसे सिग्नल्स मिले जो बिल्कुल नॉर्मल नहीं थे। इसी दौरान कुछ ऐसी आवाजें आना शुरू हो गईं जो चंद सेकंड्स में ही गायब हो जाती। ये आवाजें सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे कोई एलियन वॉरशिप लेजर बीम से वोयेजर पर हमला करने की कोशिश कर रहा हो।
ये जो आवाजें रिकॉर्ड हो रही थीं, जिन्हें फास्ट रेडियो बर्स्ट कहा जाता है, कुछ ऐसी थीं कि ये आवाजें सुनकर साइंसदानों को एक बात तो यकीन हो गई कि जितना हम डीप स्पेस के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, उतने ही ज्यादा सवालात में फंसेंगे। मुहक्किकीन का मानना है कि ये रेडियो बर्स्ट ब्लैक होल में या फिर करोड़ों लाइट ईयर्स दूर किसी सुपरनोवा धमाके का नतीजा हो सकती हैं। कई रिसर्चर्स का ये भी ख्याल है कि मुमकिन है ये दूसरे सैयारों से आ रही हों। एलियन हमसे बहुत ज्यादा एडवांस हैं और वो अपनी स्पेसशिप्स को रेडियो फ्रीक्वेंसी के जरिए चार्ज करते हैं। शायद उनमें से कोई रेडियो सिग्नल हमारी स्पेस प्रोब से टकरा गया होगा, लेकिन इस अजीब आवाज की असल हकीकत अभी तक किसी को मालूम नहीं है। ये वो आवाजें हैं जो नासा ने इंटरस्टेलर स्पेस से रिकॉर्ड की हैं, लेकिन ऐसी अजीबोगरीब आवाजें रिकॉर्ड करने के लिए दूर जाने की भी जरूरत नहीं है। हमारे अपने सोलर सिस्टम से भी नासा का वोयेजर -2 कई अनोखी और हैरानकुन आवाजें रिकॉर्ड कर चुका है। वोयेजर -2, जो कि हमारे सोलर सिस्टम के सैयारों की तहकीक के लिए भेजा गया था, उसने भी कई ऐसी आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिन्होंने पूरी दुनिया को परेशान कर रखा है। यह है मुश्तरी का चांद, जो गैनीमेड के नाम से जाना जाता है, और यह है उसकी आवाज जो वाकई आपके रोंगटे खड़े कर देने वाली है। साइंसदानों का मानना है कि ये आवाज ऐसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक व्यूज की है जिनसे पोलर लाइट्स बनती हैं। जिस तरह जमीन के कई हिस्सों में आसमान पर पोलर लाइट्स नजर आती हैं, इसी तरह मुश्तरी के चांदों जियोपेटर और गैनीमेड में भी पोलर लाइट्स बनती हैं, और ये मुमकिन है कि जो आवाज आपने अभी सुनी वो मुश्तरी के मून गैनीमेड में पैदा होने वाली पोलर लाइट्स की कन्वर्ट की हुई आवाज हो। अभी तक जो भी अजीब आवाजें आपने सुनी हैं, वो किसी और ने नहीं बल्कि नासा ने ऑफिशियली पब्लिश की हैं, और उनमें कोई एडिटिंग नहीं की गई। सैटर्न, जो हमारे सोलर सिस्टम का एक प्लेनेट है, नासा ने यहां से भी कुछ अजीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं। कुछ नासा का मानना है कि ये आवाजें स्पेसक्राफ्ट के सेट आप से निकलने वाली रेडियो व्यूज को कन्वर्ट करके भेजी गई हैं, और ये भी शायद सैटर्न में मौजूद पोलर लाइट्स का ही नतीजा है। वोयेजर -1, जो पिछले 44 सालों से मुसलसल हमें आउटर स्पेस की तस्वीर और मालूमात फराहम कर रहा है, अफसोस की बात यह है कि करीबन हम इसे हमेशा हमेशा के लिए खो देंगे। नासा का कहना है कि वोयेजर -1 के पास इतनी ताकत बाकी है कि वो अगले 1 या 2 सालों तक हमसे राब्ते में रह सकता है। उसके बाद हमारे पास उसकी सिर्फ ये यादें और तस्वीर ही रह जाएंगी। उम्मीद है कि लर्न विद ZI की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार और जबरदस्त वीडियो में।